बाबा जी दे काला धन वाला पता नहीं कितने चले गए वो पैसे जा 15 लाख कदों होंगे। पहली गल तो तुसी मैनु जिड्डे सवाल करदे हो, एड्डी वड्डी मैं लीडर है नहीं। रामदेव जी बाबा जी तो बाबा जी है जी, उन्होंने नमन है और बाबा जी है जी, असि तो इसे ही जन्म लिया, इतनी मेरा विआह होया, थोड़ी ही धी है मैं, थोड़ी भैन अपनी धी भैन का प्रोग्राम तो ना ना खराब करो। ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਲ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਸਾਡਾ ਲੈ ਲੱਖ ਖਾਣੀ, ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਬੀਜੇਪੀ ਨਾਲ ਹਾਲ ਹੀ ਕਰਨਗੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੜਕਾਂ ਦੇ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਪੈਲਸਾਂ 'ਚ ਬਹਿ ਕੇ ਨੱਚਦੇ ਚੰਗੇ। ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਨੱਚਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਰੱਖਿਆ ਤਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਡ ਛਾਪੇ ਗਏ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਧਣ ਦਾ, ਇਸ ਗਾ ਵੀ ਕੋਈ ਗਾਣੇ ਵਜਾਉਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਇਕੱਲੇ ਕਿਸਾਨ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਵੈਸੇ ਵੀ ਕੋਈ ਤਬਕਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਸਾਡੀ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਵੀ ਪਾਲਿਸੀ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੁੰਦਾ, ਅਗਲਾ ਵਿਰੋਧ ਤੇ ਬੈਠਦਾ, ਅੰਦੋਲਨ ਵੀ ਕਰਦਾ ਔਰ ਆਜ਼ਾਦ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਨੂੰ ਹੱਕ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਵੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੰਨ ਲਓ ਬਾਨਿਆਂ ਦੇ ਘਰੇ ਪੋਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਵਧਾਈ ਸੰਦੇਸ਼ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ। ਇੱਥੇ 800 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲਗਭਗ ਕਿਸਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੇ ਕੋਈ ਆਇਆ ਟਵੀਟ ਜਾਂ ਕੋਈ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਵਿੱਚ ਰੀਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਕੁਐਸਚਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਪੁੱਛੇ ਜਾਣੇ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਦਾ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦਿਓ? ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਹਚਕਾਟ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਹਚਕਾਟ ਨਹੀਂ ਮੰਗ ਰਹੀ ਜੀ ਮੈਂ। ਠੀਕ ਆ ਜੀ, ਤੇ ਕਾਹਦੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਵਿਰੋਧ ਹੋਇਆ ਹੈ? ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਜੀ 23 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਦੇ ਖੇਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਠਿੰਡਾ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹਾਂ ਔਰ ਬਠਿੰਡਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਲਗਾਤਾਰ 23 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ ਛੋਟੀ ਉਮਰ 'ਚ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਦੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ, ਵੂਮਨ ਇੰਪਾਵਰਮੈਂਟ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਮ ਆ ਜੇ ਉਸ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਤਾਂ 2013 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨਰਿੰਦਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੀਆਂ ਪਾਲਿਸੀਆਂ ਆਈਆਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨ ਧਨ ਯੋਜਨਾ, ਸਵੱਛ ਭਾਰਤ, ਆਯੁਸ਼ਮਾਨ ਹੋਰ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਸਕੀਮਾਂ ਸੀਗੀਆਂ ਜਿਸ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਏ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਲਾਭ ਲੈਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ। ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਹੋਈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਮੈਂ ਬੀਜੇਪੀ ਨਾਲ ਉਦੋਂ ਦੀ ਜੁੜੀ ਹੋਈ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਗੱਲ ਰਹੀ ਅੱਜ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਭਾਰੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਸੈਂਟਰ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਤੋਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਸ਼ਿਰਕਤ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਸੂਫੀ ਸੰਗੀਤ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀਗਾ, ਕਲਾਸਿਕ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਖਾਣੇ ਦਾ ਵੀ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਹਰ ਵਾਰ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਅਸ਼ਵਨੀ ਜੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਅਤੇ ਮੋਨਾ ਜੈਸਵਾਲ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮਹਿਲਾ ਮੋਰਚਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਅਤੇ ਕੱਲ੍ਹ ਫੋਨ ਆਇਆ ਅਸ਼ਵਨੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇੱਥੇ ਮੋਨਾ ਜੀ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਸੀ ਅੱਜ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੀ ਕਿ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਪਰਲੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ ਅਸੀਂ ਮੈਡਮ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜੁੜਨਾ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰਨਾ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਮੋਨਾ ਜੈਸਵਾਲ ਜੀ ਆ ਰਹੇ, ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਜੁਆਇਨ ਕਰਵਾ ਦਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਉਹ 400 ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਜੁਆਇਨ ਕਰਵਾਉਣਾ ਸੀ। ਮੈਡਮ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕਾਰਡ ਛਾਪੇ ਗਏ ਸੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ? ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅੱਜ ਤੋਂ ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਕਾਰਡ ਵੀ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀ, ਸੂਫੀ ਸੰਗੀਤ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਮੋਨਾ ਜੈਸਵਾਲ ਜੀ ਅਤੇ ਅਸ਼ਵਨੀ ਸ਼ਰਮਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀਗਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਆ ਰਹੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਹਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਅੰਦਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਧਣ ਦਾ, ਇਸ ਗਾ ਵੀ ਕੋਈ ਗਾਣੇ ਵਜਾਉਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਜਿਹੜੇ ਪਬਲਿਕ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ 2000 ਦਾ ਰਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਸਾਡੀ ਪਬਲਿਕ ਬੁਲਾਈ ਗਈ ਸੀ, ਉਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬੁਲਾਈ ਗਈ ਸੀ, ਸੂਫੀ ਸੰਗੀਤ ਦੇ ਵਿਧੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ ਬੁਲਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਚੀਫ ਗੈਸਟ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਨੇ ਆਉਣਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜੁਆਇਨ ਕਰਵਾਉਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਬੀਜੇਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਮਿਲ ਕਰਵਾਉਣਾ ਸੀ। ਇਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕਿਸਾਨ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਲਗਾਤਾਰ ਫਾਰਮ ਲਾਦਾ, ਲਗਾਤਾਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੈ ਕੇ ਆਪਾਂ ਅੱਗੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਨੇ ਚਾਹੀਦੇ ਆ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਾਥ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਹੋ ਤਾਂ ਉੱਪਰ ਪਹੁੰਚਾਓ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਸਾਡੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਹੀ, ਈਵਰ ਜਿਹੜੇ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਸਾਡੇ ਮੰਤਰੀ ਰਹੇ, ਤੋਮਰ ਜੀ ਵੀ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਗੱਲਬਾਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਾਰੇ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਵਿਚਾਰ ਵਿਮਰਸ਼ ਵੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਤਾਂ ਹੱਲ ਨਿਕਲੇਗਾ ਹੀ ਇਹਦਾ। ਨਹੀਂ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ? 1 ਸਾਲ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਹਾਲੇ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮੈਂ ਐਡਾ ਵੱਡੀ ਲੀਡਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਟਾਈਮ ਲੱਗ ਜਾਣਾ, ਲੇਕਿਨ ਇੰਨਾ ਜ਼ਰੂਰ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ
अच्छे काम बहुत ज़्यादा गिनती विच किए हैं। साडे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बहुत ही अच्छे काम किए हैं और साडे देश नूं विश्व गुरु बनाउण ते तुले हुए हैं। अगले एक मिनट मैं गल कटदी हां तुहाडी, लेकिन जिहड़ी एक गल है मैं तुहानूं कह रही हां, कई बार कोई पॉलिसी ऐसी हुंदी है, कई बार इस तरह दीआं नीतियां भी हुंदियां, मैं कहिंदी घर च भी हुंदा, आपां कई बार घर दे भी कुछ डिसिपलिन हुंदे आ, जदों कोई एक अद्धा इस तरह का भी हुंदा भी कई लोगों जां कई इक परिवार के कुछ मैंबरां नूं पसंद नहीं आउंदा जां उहनां नूं ठीक नहीं लगता तो उहदा विरोध करदे। जदों आजाद समाज के असीं आजाद देश के विच रहिंदे आ तां सानूं अपनी गल रखण का पूरा अधिकार है। गलत सरकार उह है अगर उस अंदोलन नूं जां उस विरोध नूं दबाए जां उस नूं जबरदस्ती उहनां दे उपर डंडा करके होर करके उहनां दे उपर जुलम करके उस विरोध नूं दबाए, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने बिल्कुल भी इस तरह नहीं किया। सब अपना विरोध कर रहे हैं, कल्ले किसान ही नहीं, अगर वैसे भी कोई तबका नाराज हुंदा साडी पंजाब सरकार दी भी पॉलिसी तो कोई नाराज हुंदा है, अगला विरोध ते बैठदा है, अंदोलन भी करदा है और आजाद देश दे विच सब नूं हक है इह करन दा। हक आजाद देश दे विच अंदोलन तां ही कीता जांदा वी गां वाला गल सुनो, ते इत्थों तक एडे वड्डे मास मूवमेंट होणा ते एक साल तक जिहड़ा तुसीं कहा वी उहदा कोई रिजल्ट ना आउणा जां सरकार वल्लों कोई एफर्ट ना होणा, इह तां मंदभागी घटना है। देखो हल होना होर गल है, भी इधर होना जां उधर होना होर गल है, और सानू ये लगता है कि हल जल्दी ही कोई ना कोई विचला निकलना चाहिए, और असी भी सारे मतलब बीजेपी तो खुद तुसी देखे वो मंत्री खुद भी लाइव हो के कहें भी यदा हल मतलब कोई ना कोई निकलेगा, और असी पहल करन भी तैयार हैं, अगर किसान जो भी कहें ये सुधार करने हैं जे कुछ नवा करना है जड करना है जडना वो भी सरकार भी तैयार बैठी हैं। प्रधानमंत्री पॉलिसियों तो प्रभावित होकर आए हो है ना, तो देखो भी प्रधानमंत्री साहब जो भी मान लो अंबानिया के घर पोता हों वधाई संदेश चल जाता, इतने 800 के करीब लगभग किसान शहीद हो चुके, प्रधानमंत्री के मुँह तो एक शब्द भी नहीं निकले। देखो जी दुख तो होंगे साढ़े देश के जो किसी नौजवान की ज कुछ भी, देखो मंदभागी घटना तो मंदभागी है, सब नहीं दुख होंगे यही गल नहीं। मैं कहना भी ये थोड़ा की कहना चाहोगे, इतों लगता भी प्रधानमंत्री का यह नैतिक फर्ज नहीं सगा कि वो किसान दुख च दुख शरीक होंगे, जेकर अंबानिया के पोते च शरीक हो सकते हैं वह सारे के दुखों से शरीक होंगे जी, यह गल नहीं है, सारे देश के साडे रोज ही बहुत मंदभागियां घटनावां होंदियां। इस 800 ते कोई मैं कोई तुहाडे कोल कोई आया ट्वीट जां कोई ते थोनू लगदा, क्योंकि तुसीं आउण वाले टाइम रिप्रेजेंट करना है, क्वेश्चन थोनू पिंडां च पुछे जाने, असीं तुहानूं वैसे पहलां पुछदे आं भी इहदा की जवाब दोगे तुसीं। मैं थोनू यही कह रही हां ना, मैं थोनू यही कह रही हां ना, भी दुख तो होंदा जदों साडे देश दे विच दिन दे विच किन्ने लोग डैथ हो जाती है, मिस हैपनिंग हो जाती है, कोई बाढ़ आ जाती है, दुख होंदा सब नू होंदा है, और सब नू होंदा है, ये तो दुख सांझा ही है सारे दा, ये दुख सांझा है। चलो मैं मतलब कि तुहानू इहदा जिहड़ा हैगा तुसीं इहदा उत्तर हजे तक देंदे, मतलब तुसीं हचकाट मानदे हो जां तुहानू तुहाडे कोल नहीं, हचकाट नहीं मांग रही जी, मैं यही कहनी हां भी देखो एक होंदा भी तुसीं बीमार हो थोनू अचानक कोई अटैक आ गया, जां तुसीं बच्चे जां तुसीं तबीयत ठीक नहीं, जां तुसीं सड़क ते जा रहे हो कोई गलत रोड साइड तो कोई ट्रैक्टर आ गया एक्सीडेंट हो जाता है, जां तुहानूं शुगर बीपी की पहलां तो प्रॉब्लम सी उत्थे ठंड सी जां गर्मी सी उहदे कारण तुसीं वीकनेस के कारण जां ज़्यादा दिन भुखे रहन के कारण इस तरह दी घटना हुंदियां, उहदे कारण की है कुछ जिहड़ी इह जानां गईआं उह कुछ रीज़न बने इन्हां गल्लां दे, पर इह नहीं तुसीं कह सकदे भी कोई उत्थे जी घटना हुई जां लाठीचार्ज होया जां कुछ होया जिहदे करके जिहड़े है किसान इस तरह करदे, मतलब तुसीं कहणा भी जिहड़ा हैगा उह नैचुरली डैथ हो रही है। मैं कह नहीं रही, तुसीं कह रहे हो, मैं तो सिर्फ इह कह रही हां भी जिहड़ियां डैथ है उहदे नाल सरकारां नूं सहानुभूति रहिंदी आ, उह तां खुद कहिंदे सी भी बच्चे जिहड़े बजुर्ग है वीक है इस अंदोलन दे विच अगर ना शामिल होण तां अंदोलन नूं नहीं बंद करना चाहुंदे, उहनां ने नहीं अंदोलन बंद करो, उन्होंने तो सिर्फ यही कहा भी जो बजुर्ग है जो बीमार है उन्होंने बेनती भी की भी तुम इस अंदोलन च ना बैठो, लेकिन लेकिन मेरिया मैं एक जरूर है मैं देश की साड़ी नारी शक्ति भी देखती हूँ और एज वूमेन के नाते साड़िया नारियां भी जड़िया औरतें जागरूक है, मैं देखिए बहुत भारी शक्ति दे विच साड़िया औरतें भी इस अंदोलन के शामिल हुई हैं, तो बाकी आजाद देश के रहने जी तो अंदोलन तो देखो साढ़े देश के बहुत पहला भी होया और इस अंदोलन का भी अच्छा टूटी आएगा। मैं उही कहना भी पिछली बारी जी देखे बाबा रामदेव बहुत अंदोलन कर रहे तुसी तुहाडी पार्टी तां करे तुहानू सवाल बनता भी है, बाबा जी दे काला धन वाला पता नहीं कित्थे चले गए, वो पैसे 15 लाख कदों होणगे। पहली गल तो तुसी मैनूं जिड्डे सवाल करदे एड्डी वड्डी मैं लीडर है नहीं गी, नहीं तुसी आउण वाले टाइम तुसी रिप्रेजेंट करना ही तुसी बठिंडे दे विच, मान लो आउण वाले टाइम इलेक्शन भी लड़ना, इह गल्लां दा तां जवाब तुहानूं पिंडां च जाके देणा ही पैणा। कोई गल नहीं, फिर जवाब नहीं तैयार करांगे, हल ही तैयार करांगे। नहीं नहीं बाबा जी नाल कोई गल होऊगी, बाबा रामदेव जी नाल आउण वाले टाइम रामदेव जी बाबा जी तो बाबा जी है जी, उन्होंने नमन है और उन्होंने बस तो बाबा जी है जी, असि तो बिजनेसमैन नहीं बन के लगता सानू, जे मान लो कि लम्मा चला लास्ट वाला चलो थानू भी छड़दे आ, पर अंत ते की कहोगे जिहड़े तुहाडे हुण अज किसानां ने विरोध किया, इहदे बारे तुहाडा की कमेंट आला जब देख चुके।
देखो इन्हां दा विरोध करना चंगी गल है, अपना अपना प्रदर्शन करना भी चंगी गल है। मैं ये भी नहीं कहती भी कायरता दिखानी चाहिए, कुछ चीज़ ना पसंद आए वह ना विरोध भी ना करो, करना चाहिए। पर असी तो आपस सारे भैन भरा ना, असी भी मैं भी इस मिट्टी से जन्म लिया, इसे ही जन्म लिया, इतनी मेरा विआह होया, थोड़ी ही धी है मैं, थोड़ी भैन, अपनी धी भैन का प्रोग्राम तो ना खराब करो। नहीं तो किसान कहते कोई लाख खाने साढ़ा तो बीजेपी फिर जो बीजेपी बीजेपी लीडरशिप नाल गलबात थोड़ी हो रही है, तुसी अपना धरना प्रदर्शन कर रहे हो लगातार, खबरां मीडिया सोशल मीडिया सारा तुहानू सपोर्ट कर रहा है, तो असी ये जी गल ही है, साडे लीडर भी गल रख रहे हैं, टाइम टू टाइम मिल रहे हैं, सोच रहे हैं कि रस्ता निकल। 22 जनवरी तो बाद डेड लॉक है जी, 8 महीने में सुनता देखो जी देखो मेरी गल सुनो, मैं तुहानू अज दे तुसी प्रोग्राम दा सवाल किया, ये बैठे है इन्हों कुछ कह नहीं सकते ना, साड़ी सरकार केंद्र सरकार यह जी है भी इसनों विद्रोह में कोई दबाने की कोशिश कर रही है जा एदे उपर कोई गलत टिप्पणी कर रही है। किसान साडे ब्रदर है, मेरे प्यो वर्गे है, मेरी भैन भी हूँ तो ये शामिल है, मेरिया भैन भी बैठी हैं, वो अपना विरोध कर अपनी गल रखन रख सकते हैं, यह जी कोई गल नहीं। दूसरी गल है इन्ना जरूर मैं बेनती करती सी कि घट्टो घट आप आजाद देश रहने हैं, इस धरती से रहने, तुम भी इतने रहने, असं भी आप एक दूसरे के प्रोग्राम तो हो रही है ना। सवाल यही करे भी असं तो सड़कों के सुते पे जी, आप पैलसा च बह के नचते चंगे नहीं लगते, असी कोई नचन का प्रोग्राम नहीं रखा, नहीं रखा था। चलो ये सन जे समाज सेवी प्रिंसीपल विनू गोयल जी, जिन्हों का अज प्रोग्राम से ठीक है, लगभग आप तो काफ़ी गल्ला पुछा का जोड़ा सबब बने, तो देख भी लिया उन्होंने जवाब, मैं लगता मैंने दसन की लड़ नहीं, तो सारी वीडियो देखोगे है ना। पर एक गल यह है कि किस तरह जोड़ा है आने वाले समय भाजपा जोड़ा है अपने आप में लुका के राजनीति दे आना पै रहा, ये जड़ा है बहुत ही आप कहे भाजपा वास्ते आने वाले समय के मुसीबत आने पंजाब दे विच, सीधा पार्टी का प्रचार नहीं हो सकता ठीक है, उन्होंने लुखमे तरीके नाल जे देखा जाए तो कितें भी जे देखा जाए कितें भी भाजपा का ना झंडा ना बैनर ना कोई आप कहे फुल वाला निशान है ना, तो ना कोई नरेंद्र मोदी की जोड़े है प्रधानमंत्री जी उन्होंने फोटो कुछ भी नहीं गी। सो इतों पता लगता कि पंजाब दे विच आने वाली चोणों के भाजपा का पैर धरा जोड़ा है बहुत औखा, शायद ही पब्बा भार होया जाए, हो सकता मसा ही उठाया जाए। सो असी तो आस करते हैं कि जेकर थ्री फार्म ला जोड़े उन्होंने रोलबैक हो जरा एम एस पी की गरंटी मिले तो किसान जोड़े घर वापस आन, ये प्रोग्राम करते रहन, किसान आपके घर जोड़ा है आराम रह सकते हैं। सो बने रहो गुरप्रीत कोटली फेसबुक पेज ना, गुरप्रीत कोटली यूट्यूब चैनल, सारे का बहुत बहुत धन्यवाद।